है अपने पेरेंट्स के साथ। ये हमारी अम्मी है और हमें इनके साथ जितना मज़ा आता है हमें अकेले कभी भी उतना मज़ा नहीं आया। हसन, आप खड़े हो इस टाइम सज्जी कोट, आपको कितना मज़ा आया? कितना? कितना? बहुत ज़्यादा। कितना मज़ा आया आपको? चलो जाओ, चलते हुए जाओ, भाग के। भागा नहीं जाना इधर मुझसे। जाओ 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 जाओ। उसामा, जाओ जाओ जाओ, हसन आते जाओ। वो आपके पीछे क्या है? वो देखो, बहुत ज़्यादा मज़ा आया। कितना? बहुत ज़्यादा मज़ा। इब्राहिम, आपने नहीं बताया कितना मज़ा आया? कितना? बहुत ज़्यादा। बहुत ज़्यादा। ये कौन है? नानू। किसके साथ आए हो? मामू के साथ। सुबह मज़ा आ रहा है आपको? कितना एंजॉय कर रही हो? आप बताओ, आपको मज़ा आ रहा है? कितना मज़ा आ रहा है? और आप मंकी हो? लटके तो मंकी की तरह हुए हो। हम नदिया वैली में आए हैं और हम अभी वाटरफॉल देख रहे हैं।